Hello students and respective viewers, welcome to my channel Study Time. So before start with video, I would like to tell you please do subscribe, like, comment and share our videos, and do not forget to click on bell icon so that you get notification about latest videos. So let us start our today's poem, that is poem number 12 from unit number 2 of 5th standard English, and name of the poem is Count Your Garden. Count Your Garden is a beautiful poem which inspires us to look at the brighter side of life. हियर द मीनिंग ऑफ इंस्पायर मीन्स वॉट प्रोत्साहित। काउंट योर गार्डन एक ऐसी सुंदर पोएम है जो कि हमें प्रोत्साहित करती है कि हम हमारी लाइफ के हमारे जीवन के अच्छी साइड को देखें एंड बी हैप्पी इंस्टेड ऑफ टॉक लुकिंग एट एनीथिंग निगेटिव एंड रिग्रेटिंग। एंड हमें क्या करना है, खुश रहना है, इसके बजाय कि हम क्या करें किसी निगेटिव, दैट मीन्स जो चीज़ हमें मोटिवेट नहीं करती है, डीमोटिवेट करती है, फिर रिग्रेटिंग करती है, जो चीज़ हमें पछतावा देती है, ऐसे चीज़ों के बारे में लाइफ में जो चीज़ें हो गई है ऐसे चीज़ों के बारे में सोचने की बजाय हमें क्या करना है, खुश रहना है, हैप्पी रहना है। नाउ लेट अस रिसाइट द पोएम विद मी एंड आफ्टर दैट वी विल सी द एक्सप्लेनेशन ऑफ ईच line of the poem with its meaning. Okay, now let then start. Count your garden by the flowers, never by the leaves that fall. Count your days by golden hours, don't remember clouds at all. Count the nights by stars, not shadows. Count your life by smiles, not tears, and with joy and every birthday. Count your age by friends, not years. Okay, now this is a very beautiful and very inspiring poem. Here the poet resembles this poem with our life. Okay, now let us see the explanation of first two lines. Count your garden by the flowers, never by the leaves that fall. Here the poet resembles this poem with our life. काउंट योर गार्डन बाय द फ्लावर मीन्स हमें हमारे बगीचे की समृद्धि फूलों से गिननी है, ना कि गिरते हुए पत्तों से. द पोएट encourages us to count our garden by the beauty of the flowers and not by the falling leaves. Same in our life, we have to look at the bright and positive side of life. We will be enjoy and live happy life when we look at the good and nice thing of the life. Here the garden is compared with the लाइफ ऑफ द ह्यूमन बीइंग. नाउ नेक्स्ट, उसी तरीके से अच्छी चीज़ों को फूलों के साथ कंपेयर किया गया है और जो नेगेटिव चीज़ें हैं जो आपको दुखी करती है उनको गिरते हुए पत्तों के साथ उनकी तुलना की गई है. ओके, नाउ नेक्स्ट लाइन्स आर काउंट योर डेज by golden hours, don't remember clouds at all. Here in our life there are happy moments and sad moments. The happy moments means golden hours should be cherished, while the unhappy moments should not be remembered at all. हमें क्या करना है, हैप्पी मोमेंट जो अच्छी चीज़ें हैं, जो हमारे जीवन का वक्त जो भी अच्छा बीता हुआ है, हम खुश थे, उस वक्त को याद रखना है, ना कि हमें जो भी हमारे साथ बुरा हुआ है, जो हमें पछतावा देता है या फिर जो हमें नर्वस करता है, ऐसी चीज़ों को याद नहीं रखना है. इन द सेम वे ईच वन ऑफ अस काउंट ओनली नाइस एंड ब्यूटीफुल मोमेंट्स ऑफ आवर लाइव्स. इसी तरीके से हमें हमारे जीवन के बेहतरीन पलों को ही गिनना है या याद रखना है. डोंट रिमेंबर क्लाउड्स एट ऑल मीन्स क्लाउड मीन्स बादल और रिमेंबर्स मीन्स याद रखना. ओके, बादल मीन्स यहाँ पे द मीनिंग ऑफ क्लाउड मीन्स वॉट द थिंग्स विच मेक अस नर्वस और फील सॉरो. हमें ऐसी बातों को याद नहीं रखना है जो हमें दुखी करे. ओके, नाउ नेक्स्ट लाइन्स आर काउंट द नाइट्स बाय स्टार्स नॉट शैडोज. काउंट योर लाइफ बाय स्माइल्स नॉट tears. At night, we must admire the starry sky and not the shadows on the ground. We should count our life by the moments which brought a smile on our face and not those which moved us to tears. उसी तरीके से हमें कैसे करना है, जैसे कि हम रात को आकाश की तरफ देखते हैं तो हमें क्या दिखता है, हम अंधेरे को देखने के बजाय स्टार्स को देखते हैं, उनकी चमक को देखते हैं. ओके, उसी तरीके से हमें क्या करना है, पोएम की यह लाइन भी हमें यही चीज़ करने के लिए कह रही है कि हमें अंधेरे में सिर्फ स्टार्स को गिनना है, ना कि काले साए को. मीन्स हियर द मीनिंग ऑफ शैडोज इज टेकन एज अ सॉरो. हमें हमारे जीवन के हंसी वाले पलों को ही गिनना है, ना कि जो पल हमें रुलाते हैं और हमारी आंखों में आंसू लाते हैं, जो हमें दुख की तरफ लेके जाते हैं. ऐसे पलों को हमें बिल्कुल गिनना नहीं है, ऐसे पलों को बिल्कुल याद नहीं रखना है. ओके, नाउ नेक्स्ट लाइन्स आर एंड विथ जॉय ऑन एवरी बर्थडे काउंट योर एज बाय फ्रेंड्स नॉट ईयर्स. द पोएट फाइनली सेज दैट
On our birthday, we should not count our age by the passing years, but the number of friends we have. इसी तरीके से पोएट हमें फाइनली यही बता रहे हैं कि हमें हमारा हर एक बर्थडे जो कि है हम हमारी एज क्या है, हमने कितनी लाइफ अभी तक जिया है, वो नहीं देखना है। ओके, वो एज से हमारी लाइफ हमें काउंट नहीं करनी है। और वो किससे काउंट करनी है कि हमारे पास दोस्त कितने हैं, हमें कितने दोस्तों को पाया है, हम कितने लोगों को जीत पाए हैं, इससे हमारी लाइफ को काउंट करना है। वी शुड लर्न टू काउंट आवर ब्लेसिंग्स एंड बी ग्रेटफुल फॉर ऑल द गुड थिंग्स वी आर ब्लेस्ड विथ एंड कंसिडर आवर सेल्व्स लकी फॉर हैविंग वॉट वी हैव। I hope all of you understand this poem very well. So keep watching, keep learning.